हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे L490 लैपटॉप है। इसमें स्पीकर का आवाज़ नहीं आ रहा है क्योंकि स्पीकर को म्यूट किया गया है। तो यहाँ पे अनम्यूट करने के लिए ये अभी विंडोज़ में अनम्यूट नहीं होगा। इसके लिए आपको रिस्टार्ट करना पड़ेगा। ये रिस्टार्ट करोगे तब फिर उसके बाद फंक्शन बटन को प्रेस करके F1 प्रेस करना। जब ये रिस्टार्टिंग होते रहेगा, चालू होता रहेगा तभी। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी ऑफ हो गया है। तो यहाँ पे अभी स्पीकर बजना चालू हो गया। थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल।